ये गाड़ी का जो स्मोक सिस्टम है इसको चेक करते हैं कि कहीं से इंटेक वगैरह लीक तो नहीं है। ये गाड़ी के अंदर मिस फायरिंग मतलब प्रॉब्लम आ रही थी। हम चेक कर रहे हैं कि ये कहीं से लीकेज वगैरह तो नहीं है। चेक करने का तरीका देख सकते हैं आप। देखें थ्रटल बॉडी के पाइप के अंदर ये लगा सकते हैं। अगर यहाँ पे भी नहीं, यहाँ पे भी लगा सकते हैं। इसके साथ बड़ी सारे ऑप्शन होते हैं। ये देखें, ये बड़ा छोटा और ये इसका ऑयल होता है जो उसके अंदर डलता है। यहाँ पे ये लेवल है आएगा। ये स्मोक आपको नज़र आ रही है, मैं आपको दिखा सकता हूँ। ये देखें, ये इसके अंदर डाल के हम चेक कर रहे हैं कि कहीं से लीक है। अगर कहीं से भी लीक होगी तो पता चल जाएगा कहीं से